गाइस, इट इज़ हिमांशु दरा बैक टू गेन ए न्यू वीडियो। बाय द वे गाइस, तो आज मैं हूँ दिल्ली। फाइनली मैं दिल्ली से हनुमानगढ़ जा रहा हूँ। मेरी 6 बजे की ट्रेन है। तो गाइस, आज मैं आपको दिल्ली से हनुमानगढ़ के बीच का जो भी व्यू है वो आपको इस ब्लॉग में दिखाऊंगा। एक्चुअली ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। तो गाइस बने रहिए मेरे साथ। अभी मैं तैयार हो गया था 2 मिनट में। गुड बाय। तो गाइस फाइनली मैं छत पे आ चुका हूँ। देखो मैं तैयार हो गया हूँ, पूरा रेडी। मेरे को बहुत खुशी है कि आज मैं हनुमानगढ़ जा रहा हूँ, अपने गाँव जा रहा हूँ, अपने देश में। तो गाइस मैं आपको आज थोड़ा सा दिल्ली का व्यू दिखाता हूँ। वो सामने जो आप देख रहे हो, चलते हैं स्टेशन पर। अपनी ट्रेन आने वाली है क्योंकि करीब 5 बज गए हैं। 6 बजे की अपनी ट्रेन है, तो अपने चलते हैं। तो गाइस अपने चलते हैं। अब आपको हमारा फ्लैट दिखाता हूँ। तो गाइस ये हमारा फ्लैट है। ये मेरा बेडरूम है। अभी मैं उठा ही था गाइस। देखो पूरा खिला हुआ है, मतलब पूरा कचरा हुआ है रूम में। अब मैं साफ सफाई अपने आप कर लेंगे। अब अपने को चलना है, इसलिए देख सकते हो क्या लोकेशन है। गाइस हम ऑटो पर बैठ चुके हैं। आप देख सकते हो गौरव मेरे साथ आया। ये मेरा भाई है बड़ा। तो आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, ये दिल्ली की गली है। आप देख सकते हो। ये देखो दिल्ली में कितना ट्रैफिक है गाइस। ये गाइस बहुत बैग है हमारे पास। गाइस देखो ट्रैफिक बहुत है गाइस यहाँ पे। आप देख सकते हो दिल्ली के अंदर। मेरे को 15 मिनट हो चुकी है टेम्पो में बैठे हुए को, लेकिन अभी तक मुझे वहाँ तक पहुँचाया नहीं। Lucy. ये गाइस फ्लैट है हमारा भी। ऐसे फ्लैट है, इसमें ही रहते हैं हम भी। इसके जैसा ये पर वो उत्तम नगर में है। देख सकते हो ये सारे फ्लैट हैं, रेंट पे मिलते हैं ये। गाइस हम स्टेशन पे पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हो ये दिल्ली का स्टेशन है गाइस। देख सकते हो आप। यहाँ पे जमे इतनी भीड़ नहीं है। अंदर जाके देखते हैं अपने कितनी भीड़ है। यहाँ पे बहुत दिक्कत हो रही है गाइस। हमें रेडियो से जाना पड़ेगा। बंद है आज। गाइस आप देख सकते हो कितनी भीड़ है दिल्ली में। गाइस गलत आगे बहुत तकड़ी चोट होगी हमारे साथ। अब कहाँ आगे देखो, अब वापस जाएंगे इतनी दूर।
गाइस फाइनली हम आ चुके हैं स्टेशन पे। आपको दिखाता हूँ स्टेशन का व्यू। इधर करो साइड कैमरा। ये स्टेशन का व्यू है गाइस। इधर साइड ये ट्रेन आती रहती है। देखो कितनी भीड़ है गाइस यहाँ पे, आप देख सकते हो। हमें भूख लग गई, हम खाने के लिए लेंगे कुछ। अब ये देखो पेटीज लेंगे हम, भूख लग रही है बहुत, इतना टाइम हो गया हमें। भाई देख सकते हो आप स्टेशन पे कितनी भीड़ है। गाड़ी चल चुकी है गाइस, देख सकते हो आप। अभी चली है गाड़ी, अब करीबन हम सुबह पहुंचेंगे। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Storms we chase are leading us, and love is all we स्टेशन से। No, I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna wait. गाइस हम ट्रेन में आ चुके हैं। ट्रेन में हमें एक नया फ्रेंड मिला है। क्या नाम है भाई बताना आपका? रिशु नाम है। ये हनुमानगढ़ जा रहे हैं दिल्ली से। ये मेरा फ्रेंड बन चुका है, ये बहुत अच्छे हैं। ठीक है तो गाइस हम अब सोएंगे क्योंकि बहुत रात हो चुकी है, क्योंकि ट्रेन पहुँचेंगे हमारे सुबह 4 बजे, इसलिए अब सोएंगे और सुबह मिलते हैं। ओके बाय। गाइस देख सकते हो हम हनुमानगढ़ टाउन पहुंच गए हैं। ठीक है तो मैं आपको दिखाता हूँ आगे का व्यू। ये देख सकते हो हनुमानगढ़ जंक्शन। गाइस ये देख सकते हो ये है हनुमानगढ़, हमारा टाउन, हमारा प्यारा देश। अब और दिखाता हूँ चलो। तो गाइस यहाँ पे हम रील शूट करेंगे एक, देखते हैं रील्स बना के देखते हैं कैसे बनती है यहाँ पे। जैसा कि आप जानते हो गाइस ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग था और ये हमारा ब्लॉग यहीं दी एंड होता है। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करना, फॉलो करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना, और बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि जब भी मैं अपना न्यू वीडियो डालूं तो आपको पहले देखने को मिले। तो गाइस ये देखो ये मेरा गौरव भाई भी मेरे साथ आया था, ये मेरे साथ ही है। ये बस थोड़ा सा शर्माता है वीडियो बनाने के लिए, पता नहीं क्या दिक्कत है इसकी, मतलब धीरे धीरे इसको सेट कर देंगे, ये आने लग जाएगा साथ में। तो भाई ठीक है, ओके बाय।